दुनिया के वो तमाम जानदार जो रीढ़ की हड्डी रखते हैं, दिन भर में कई बार जमाइयाँ लेते हैं, और एक तहकीक के मुताबिक बाज़ जानवर 1 घंटे में 10 बार भी जमाइयाँ ले सकते हैं। ताहम इंसानों में उनकी तादाद कम होती है। ये सवाल दिलचस्प है कि हम जमाइयाँ क्यों लेते हैं। क्या जमाई इस वक्त आती है जब हम बोर हो रहे होते हैं, थकावट महसूस करते हैं या किसी को कोई इशारा करना चाहते हैं? जमाई के सबब के बारे में यकीन के साथ कुछ कहना तो दुश्वार है, लेकिन गालिबन सबसे आम तसव्वुर मफरूज़ा ये कि जमाई लेने वाले के बारे में यकीन के साथ कहा जा सकता है कि इसे नींद आ रही है। और ये दुरुस्त भी है कि लोग जब बिस्तर पर जाना चाहते हैं और इसमें किसी वजह से ताख़ीर हो जाती है तो फिर जमाओहे की आमद का सिलसिला शुरू हो जाता है। लेकिन इसके साथ ये भी सच है कि सुबह बिस्तर से उठने के बाद भी अक्सर लोग जमाइयाँ लेते रहते हैं। अलावा अज़ीं दिन के मुख्तलिफ औक़ात में मुख्तलिफ कैफियत से गुजरते हुए, मसलन बोरियत असस्ती महसूस करने के दौरान और दूसरों को जमाई लेते देखकर भी जमाई लेने की ख्वाहिश बेदार होती। चूँकि सांस लेने के अमल के दौरान ऑक्सीजन जिस्म में दाखिल होती है और कार्बन डाई ऑक्साइड खारिज होती है, इसलिए माजी में जमाई से मुताल्लिक ये नज़र ये भी बहुत आम था कि जब जिस्म में ऑक्सीजन की कमी और कार्बन डाई ऑक्साइड की सतह बुलंद हो जाती है, इस वक्त इस मुतवाज़िन बनाने के लिए जमाई आती है। ताहम 1987 में ये नज़रिया इस वक्त दम तोड़ गया जब ये देखा गया कि रज़ाकार जो ऑक्सीजन की ज़्यादा मिक़दार बाज़रिया सांस ले रहे थे, उनकी जमाई में कोई कमी नहीं आ रही थी। इसी तरह जिन रज़ाकारों में कार्बन डाई ऑक्साइड की ज़्यादती हो गई थी, वो ज़्यादा जमाई ले रहे थे। हम जमाई क्यों लेते हैं? जब इस सवाल का जवाब तलाश किया गया तो कई दिलचस्प हक़ाइक़ सामने आए। मसलन ये कि अगर जिस्म में ऑक्सीजन और कार्बन डाई ऑक्साइड की सतह मामूल के मुताबिक हो तो भी जमाई आ सकती है। ये भी एक दिलचस्प हकीकत है कि एक शख्स को जमाई लेते देखकर दूसरे शख्स को भी जमाई आ सकती है। बहुत सी ऐसी दिमागी बीमारियों अतिब्बी कैफियत हैं जिनमें जमाइयाँ बढ़ जाती हैं। ये जानना भी दिलचस्पी से खाली नहीं होगा कि शिकम मादर में मौजूद जनीन एम्ब्रियो भी इस्तिक़रार के 11 हफ्तों के बाद से जमाई लेना शुरू कर देता है। जमाई लेने की बेशुमार वजाहतें बयान की जाती हैं, लेकिन कोई भी साबित शुदा नहीं है। बाज़ काबिल फ़हम नज़रियात में से एक यह है कि जमाई लेने से फेफड़े और आसपास की बाफ्तें टिश्यूज़ फैल जाती हैं, जिसकी वजह से फेफड़ों में मौजूद छोटी छोटी हवाई गुज़रगाहें इस अमल के दौरान खुली रहती हैं। शायद यही वजह है कि जमाई अमूमन इस वक्त आती है जब हम हल्की सांस ले रहे होते हैं, मसलन इस वक्त जब हम थके हुए हों, बोरियत महसूस कर रहे हैं या फौरन बिस्तर से उठे। बच्चों में जमाई के अमल के दौरान एक कीमियाई मादा सरफेक्टेंट अपना काम न करे तो बच्चों की जिंदगी खतरे से 2-4 हो सकती है। इस नज़रिए से इस बात की वजाहत होती है कि शिकम मादर में मौजूद जनीन भी इर्तकाई मराहिल से गुजरते हुए अपने फेफड़ों को इस्तेमाल करने की कोशिश के दौरान जमाई लेता रहता है। चूँकि जमाई के दौरान पट्ठे और जोड़ भी फैलते हैं और दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है, इसलिए अमूमन आराम का कुछ वक्त गुजारने के बाद जिस्म को एक बार फिर चुस्त और फिर तीला बनाने के लिए जमाई की तहरीक बेदार होती है। इस नज़रिए से ये वाज़ेह हो सकता है कि खिलाड़ी और पेशावर मौसीकार क्यों अपने काम पर भरपूर तवज्जो मरकूज करने से पहले जमाई लेने की ज़रूरत महसूस करते हैं। जमाई इस बात का भी वाज़ेह इशारा होती है कि नींद बस अब आने ही वाली है, गोया ये पहले से जमाई लेने वाले को खबरदार कर देती है। अगर आप गाड़ी चला रहे हों और जमाई महसूस करने लगें तो ये इस बात का इशारा है कि अब ड्राइविंग मौकूफ कर दें और नए सिरे से ताज़ा दम होने के बाद सफ़र का आगाज़ करें। इस अंतबाक को खातिर में ना लाना ख़तरनाक हो सकता है। जमाई एक से दूसरे फ़र्द तक कैसे मुंतकिल होती हैं, इस बारे में माहिरीन कहते हैं कि हमारे बहुत से अफ़ाल अल्फाज की अदाई के बग़ैर दूसरे फ़र्द तक पैगामात मुंतकिल करते हैं। जमाई भी एक किस्म की इशारों की ज़बान है जिसके ज़रिए हम दूसरों को पैगाम देते हैं कि दिन भर की सरगर्मियां अब ख़त्म हुई और आराम का वक्त हो गया। बड़ी नस्ल के बंदरों की एक किस्म बैबून में ये देखा गया है कि वो जब तन्हाई चाहते हैं तो जमाई लेना शुरू कर देते हैं और इससे दूसरे बंदरों को ये पैगाम मिल जाता है कि जमाई लेने वाले को तन्हा छोड़ दिया जाए।